don't know much about the story, so I'm here to watch it. And obviously, if I know, still I won't reveal that. But I'm very excited for this movie, and I'm actually a fan of all the actors in the movie. And I think this is the best opportunity for me to see everyone on screen together. And I'm really excited, and I'm hoping for the great evening together. Richa, Rahul. I'm sorry, I'm what? I'm excited for everyone's performance. I'm a fan of Richa. She's a great actress. And Aditi, she's a great actress. Rahul, a great actor again. So I think everyone is amazing. And all are great actors in one movie together. That's the best part of Dasdev, I feel. And I'm happy and excited to see everyone. Actually, I won't take one name. I want to see everyone together. Thank you. First of all, thank you so much for giving me so much love for History 4. And yes, I had been getting so much appreciation for my performance in History, and I think I was really blessed and really glad. This was my debut in Bollywood, just my entry, and you will see more and more. Abhi to this is starting hai, and I'm really happy, and bahut sara pyar mila mujhe mere ko actually, and for my Punjabi movies also, and this is from Bollywood also. And for me, the best part was ke mujhe everyone have accepted me in Bollywood. That's the best part, I think. And uske ilawa, I have amazing another projects lined up and very excited, and ab mujhe aur dekhte rahenge screen pe. Well, I don't think so. I will comment on that. We are here for Dasdev today. So, aap Dasdev pe jitne question pooch sakte hain, mujhse pooch sakte hain. Well, thank you. Thank you so much. Thank you. Thoda visual, visual. Theek hai. Devdas ke bare mein to puri duniya janti hai, aur Dasdev ka maine trailer dekha hua hai already. और मैंने जो कुछ भी देखा, इनफैक्ट आई मैसेज सुधीर जी एंड राहुल के, मुझे बहुत सुपर्ब लगा. और आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू द फिल्म. यूजली जब कभी आप किसी प्रीमियर पे आते हैं तो ये अच्छी अच्छी बातें बोलते हैं, लेकिन दासदेव के बारे में वाकई आई थिंक इट्स गोइंग टू बी अ फैंटास्टिक फिल्म. द सपोर्टिंग स्टार कास्ट इज अमेजिंग, एंड आई थिंक जस्ट लुकिंग फॉरवर्ड, ऑल द बेस्ट गाइज. नहीं, सभी की परफॉर्मेंस के बारे में, मतलब ऋचा है, राहुल है, आदिति है, सौरभ है, बहुत सारे लोग हैं, मैं सबके नाम भी मैं फिलहाल याद नहीं आ रहे, लेकिन ट्रेलर जब मैंने देखा था तो मी एंड मानसी आर वाचिंग सम फिल्म एंड वी डिस्कस्ड हाउ ग्रेट एवरी शॉट ऑफ द फिल्म वाज लुकिंग. और सुधीर जी का जो टेक है वो तो कमाल है ही. कैसे हो सुमित? ठीक हो? नमस्कार. हैं तो बस फैंटास्टिक है यार. अब आप लोग जाने दे तो मैं जाके देख लूँ. कुछ पूछना चाहोगे? हाँ हाँ, मुझे पता था. Yeah, I'm glad only you noticed this, Sumit. I'm in good shape, but it's not for a very good reason. I had a slip disc 3 months back, so I've been in bed for 3 months. तो उसका एक fallout ये हुआ कि मेरा fat बिल्कुल कम हो गया. तो साथ ही आपकी film के बारे में हम सुन रहे हैं, अगर आप चर्चा करें, शबाना जी चर्चा करें तो ही अच्छा है. मैं फिलहाल दासदेव की चर्चा करूं तो बेहतर है, बट फिल्म इस साल शुरू होगी होपफुली. बंसाली साहब के पास फाइनली या पद्मावत के बाद वक्त है, तो वो मीटिंग्स चल रही हैं, और जैसे ही स्क्रिप्ट लॉक है, तो जैसे ही स्क्रिप्ट परफेक्ट हो जाती है जैसा कि वो चाहते हैं, तो वी विल गेट इन टू प्री प्रोडक्शन, एंड उम्मीद करता हूँ कि साल के आखिर तक, अक्टूबर तक फिल्म स्टार्ट हो जाएगी. हाँ, ऐसा लगता है कि उन्हें काफ़ी विश्वास है मेरे कंधों पर, और ये प्रेशर बहुत ज़्यादा होता जा रहा है, क्योंकि सबका यही कहना है कि भाई बंसाली साहब आपके ऊपर इतना विश्वास कर रहे हैं, कैसी फिल्म बनाओगे? अब ये तो कैसी फिल्म बनाऊंगे, ये तो संजय गुप्ता को भी नहीं मालूम था, लेकिन ठीक ठाक बना ली थी मैंने. अब स्क्रिप्ट उन्हीं ने दी है, शोभा संत और विनीता कोयलो की स्क्रिप्ट है, तो स्क्रिप्ट अच्छी है, तो आधा काम तो वहीं हो गया है, तो पिक्चर कोशिश करूँगा कि अच्छी बनाऊँ यार. हाँ, तो देवदास, दासदेव, चलो नमस्कार, ऑल द बेस्ट टीम. छोड़ता नहीं है सुमित भाई साहब जो है. चल ना, चेक
Hi everybody. Hi. So anybody who's asking बहुत ज़्यादा क्योंकि ऑब्वियसली सुधीर सर बहुत ही अच्छे फिल्म मेकर हैं और हर बार वो कुछ अलग लेकर आते हैं. दास देव यानी कि रिवर्सल ऑफ देवदास एंड द cast is very interesting, which is Rahul Bhatt and Aditi, and obviously Richa is a very very fab actor. So I really look forward to. Naam bahut interesting hai, Sudhir sir ka combination hai, aur obviously Richa ki main bahut badi fan hu, aur Aditi bahut achhi actress hai. To obviously bahut excited hu ki andar jaakar jaldi se dekhu. Aur meri ek bahut achhi friend hai Salma, jinhone puri film ki costume designing ki hai. So I really look forward to. Meri bahut achhi friend hai, isliye unhe support karne ke liye aayi hu, and I really look forward ki वो कैसे हर एक कैरेक्टर को कितनी खूबसूरती से सजाती है. सो आई रियली विश हर ऑल द बेस्ट एंड आई एम श्योर दैट शी विल रॉक इट. थैंक यू. थैंक यू. राइट. Is anybody going to ask me something? I'm very excited about the film, and thank you all very much for coming here this evening. My congratulations to the entire cast, the crew, to Mr. Sudhir Mishra, and to everybody who's been involved. It's a big day for us, and I know it's a wonderful movie, and I hope you all will all enjoy it when it comes out on Friday. Please come and see it. आप इस पिक्चर को प्लीज़ देखिए और इसका मज़ा लीजिए. बहुत बहुत धन्यवाद. मैं दलीप ताहिल हूँ. बाय बाय. थैंक यू. हेलो, गुड इवनिंग. आई हैव जस्ट सीन द ट्रेलर ऑफ द मूवी एंड इज लुकिंग फैंटास्टिक एंड आई एम रियली रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू वॉचिंग द मूवी. आई एम ह्यूज फैन ऑफ द ओरिजिनल नॉवल एंड ऑफ द स्टोरी इटसेल्फ एंड आई एम श्योर इट्स गोना बी अ ग्रेट मूवी. सबकी परफॉर्मेंस इतनी ज़बरदस्त कास्ट है, इतनी खतरनाक कास्ट है, सब लोग का परफॉर्मेंस देखने के लिए बहुत ही मैं एक्साइटेड हूँ. This year, I think by the end this year, we just finished this movie which we're going to be going to the festivals with. So it's going to probably release this year, and there's another one which is going to be coming out next year, soon. Any plans to work with your father? Yes, soon. I've already worked with him on stage, in fact. On the big screen, yeah. In fact, the first movie I did was with him, but we didn't have a scene together. But we should do something together soon, hopefully. Inshallah. We'll be releasing soon, that's right. Had the chance to watch the trailers and everything? Yes, I watched. The last one of his I watched was Ayyari and The Hungry also, which is on Amazon, which are both really good movies. Should check it out, yeah. Thank you. Thank you so much. Thank you. Which one? चल चलो राकेश. बहुत अच्छा लगा मुझे. आई एम रियली एक्साइटेड ट्रेलर देख के. सुधीर मिश्रा जी की फैन हूँ मैं. दैट्स व्हाई आई एम हियर टू एंजॉय द मूवी. मैं पूरी फिल्म की परफॉर्मेंस, सारे एक्टर्स की पूरी फिल्म देखने के लिए आई हूँ मैं. आई एम रियली एक्साइटेड एंड आई लव सुधीर मिश्रा वर्क. आई लव हिम एज अ डायरेक्टर. अरे कैसा लगा मेरा भारतीय नारी का. देखा आपने पूरी कायनात यहाँ पे सिमट गई आपको देखकर. ये लुक हिट है ना, ये भारतीय नारी की लुक एकदम हिट है. पर अभी भी आपने मतलब की भारतीयता छोड़ी नहीं है. आप पेरिस में हैं. मैं हिंदुस्तान में रहती हूँ. आप अफवाहें ना उड़ाइए. मुंबई मेरी जान और मुंबई के अल्फांसो मैंगोज बेस्ट इन द वर्ल्ड.
ये बड़े सवाल पूछता है, इसके कान खींच दो सबके साथ। एक ही तो 50 सवाल देवदास हमेशा से एक मतलब has been always a topic to make films. Who has been your favorite देवदास? Nobody has been really my favorite. I think the subject has been my favorite. It's a romantic subject. It's a nice subject. Very emotional. That's what I want to see. And Sudhir Mishra is a fantastic director. अगर आपको चूज करने को कहा जाए कि पारो और चंद्रमुखी, तो आप कौन सा किरदार करना पसंद करेंगे? आप क्या चाहेंगे मैं क्या किरदार निभाऊं? आप लोग क्या चाहेंगे? अगर मेरे पास चॉइस होती तो पब्लिक डिमांड चंद्रमुखी। तो आपका देवदास कौन होगा? सवाल पूछ रहा है ये? वो तो डायरेक्टर बताएगा। अरे मैडम आप वो हैं जो खुद चुनती हैं, लोग आपको प्रोवाइड नहीं करते, यू आर इन अ पोजीशन टू चूज। यस चूज, यस मेनी चॉइसेस। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। एंड वी हैव सम अनाउंसमेंट फ्रॉम योर चैनल। यस यस वेरी सून। एक एक इंटरनेशनल शो है जिसके मैंने लीगली राइट्स लिए हैं अमेरिकन कंपनी से टू रीमेक इन इंडिया, जैसे 24 बना था लीगल राइट्स लेके। सो आई विल बी मेकिंग द अनाउंसमेंट फॉर दैट वेरी सून। इट्स एन एमी अवार्ड विनिंग शो। थैंक यू। शुक्र है कुछ तो सिस्टम ने काम किया, कुछ तो लॉ ऑर्डर ने काम किया। महिलाओं के साथ जो हो रहा है हमारे मुल्क में, जो मुल्क अपनी महिलाओं को नहीं सुरक्षित रख पा रहा, अपने बच्चों को नहीं सुरक्षित रख पा रहा, ऐसी ऐसी हरकतें हो रही हैं 8-8 साल की बच्चियों के साथ। और ये तो रोज़ ही, अब तो रोज़ आता है पेपरों में, रोज़ पढ़ते हैं ये। तो आई एम रियली हैप्पी दिस जस्टिस हैज़ बीन सर्व्ड। दिस पुअर गर्ल, शी वाज 16 व्हेन शी वाज रेप्ड। शी वेटेड फॉर 5 years फॉर जस्टिस, बट फाइनली जस्टिस हैज़ बीन सर्व्ड। कैपिटल पनिशमेंट, आप इस चीज़ के बारे में पहले भी बात कर चुके हो, डू यू थिंक प्रपोजल ऑफ अ कैपिटल पनिशमेंट See, we are not lawmakers. Bollywood, हम लॉ नहीं बनाते। We can only give an opinion. And I think what's happening with women and children in this country is absolutely shameful, very shameful. From the land of Gandhi, we've become a land of gang rapists. And I think it's the media in the country that is really a strong force today. So all hopes are really pinned on the media. If it's not for the media, nobody will know about these cases. Nobody will talk about it. But media ke pressure se hi ye naye laws aa rahe hain. So we are really thankful to the media for this. Thank you so much. Thank you. Really appreciate it. Madam, क्या कहना चाहेंगे डांस जो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। आई होप एंड आई नो रिचा मस्ट हैव डन अ फैबुलस जॉब। बहुत एक्साइटेड हूँ मैं देखने के लिए। लेट्स सी क्या होता है। काफ़ी एक्साइटमेंट है देखने के लिए दास देव, एंड देर आर सो मेनी ब्रिलियंट एक्टर्स इन द फिल्म एंड सुधीर सर फिल्म। सो ट्रेलर आर लुकिंग एक्साइटिंग एंड रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू वॉच द फिल्म एंड सी हाउ इट इज। अच्छा है भाई, क्या कहना चाहूँगा, यही कहना चाहूँगा कि एक्साइटिंग है। एंड ऑब्वियसली टू वर्क विद अ लेजेंड लाइक गोविंदा सर, इट्स बीन अ फैंटेबुलस जर्नी। देयर इज टू मच ऑफ लर्निंग दैट्स हैपेंड। बहुत मज़ा आया है पूरे शूट के दौरान। एंड वी कांट वेट टू रिलीज द फिल्म एंड फॉर द ऑडियंस टू वॉच इट एंड हैव अ गुड लाफ। हाँ जी, गड्डी खरीद लीजिए, गेड़ी मारने से और ज़्यादा मज़ा आता है। मज़ा आता है गेड़ी मारने में। जस्ट रिसेंटली गॉट अ कार, सो वेरी हैप्पी। द ईयर्स बीन लुकिंग गुड। किस किस को घुमा लिया? आई थिंक हमारी जो फुकरे गएंगे, तो गेड़ी और गाड़ी की अगर बात है और फुकरे की बात है, तो वो सारा ब्लेंड अच्छे से होता है। तो जो हमारी सारी फुकरे गैंग है उसमें गेड़िया जा रही है। एंड अभी सो अभी फुकरे गैंग से स्टार्ट हुई है और अब अर्जुन पटियाला गैंग में जाके गेड़िया शुरू हुई। आई थिंक मैं बिल्कुल सही है, जितनी भी जो हार से हार्श जो पनिशमेंट है वो ऑब्वियसली मिलनी चाहिए। एंड इट्स नॉट जो मतलब जो इस तरह के हीडियस क्राइम्स होते हैं, आई थिंक इट्स जस्ट नॉट टॉलरेबल। एंड जो भी हार्ड से हार्श सजा है वो एब्सोल्युटली होनी चाहिए। एंड हर एक के साथ जस्टिस होना चाहिए, जो आम जनता है, जो हम लोग हैं, हम सबके साथ। एंड जो भी सज़ा है वो हार्ड से हार्ड ऑफकोर्स होनी चाहिए फॉर सदर हीडियस क्राइम।
आई थिंक जितनी ज़्यादा से ज़्यादा बुरी कोई पनिशमेंट हो वो उस बंदे को मिलनी चाहिए, और आई थिंक तभी क्राइम कम होगा। आई थिंक अगर आप यू नो सड़क पे लाकर लास्ट डेज के बारे में नर्वस क्यों होगा, कितना एक्साइटेड, खुश हूँ और अच्छा है। I'm really happy because this film actually was shot 2 years ago, and आपको पता है कभी कभी फिल्में बहुत सारे reasons के से अटक जाती हैं, and सुधीर सर is a amazing filmmaker. मुझे खुद उनकी फिल्मों उनकी फिल्में देखने का एक वो बहुत कम फिल्में बनाते हैं, तो हम उनसे कहते रहते हैं कि प्लीज़ मेक मोर फिल्म्स मोर ऑफन सो दैट वी कैन वॉच देम। सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू सीइंग दिस फॉर सुधीर सर, आई एम अ बिग फैन ऑफ हिज एंड आई नो आई वर्कड इन इट बट आई एम ऑल्सो आई थिंक आई एम अ बिगर फैन ऑफ सुधीर सर, सो आई वॉन्टेड टू कम आउट फॉर सुधीर सर एंड फॉर दिस अमेजिंग स्क्रिप्ट दैट ही इज़ रिटन, सो आई एम हैप्पी इट्स रिलीजिंग। हाय, ma'am, what was your experience working in the film? Oh, shut up. हाँ, कैसा था आपका एक्सपीरियंस हमें बताइए। हुमा मेरे को इंटरव्यू, मैं इंटरव्यू करना चाहती हूँ, मेरा गला बैठा हुआ है, बट मेरा भी, मैं वैसे सोई नहीं हूँ करीब आई थिंक एक साल, फिर भी मैं ऐसे दिखती हूँ, देखिए Why don't you ask her? My experience was wonderful. She is. My working on this film was wonderful. I had a blast. I think I've essayed my role as Chandramukhi really well in the film. Acha, so it was basically I think मैंने कभी सुधीर सर मुझे हमेशा ऐसा रोल देते हैं where I can't imagine myself in that part. But I think that's the whole excitement of it. So I hope that it has worked out because I have totally gone with his vision and I enjoyed playing it. It's very different from what I imagined, but I think Sudhir sir sab kuch apne sar pe ulat dete hain to maza aata hai. Would you like to share the work process of Sudhir ji? I have never worked with him. I would love to work with him. He is one of the most senior, most respected writers, directors of our country. And I think, you know, as an actor, it's a pleasure to be directed by him because I feel, and Altit, of course, this is the second film, right? Yeah. Third, second film she's worked. I'm very jealous. I think I have, you know, he's more like a friend, father figure, mentor. I'll always be like a supporter for the films that he makes, for the stories he writes. And I'm hoping and I'm praying that he'll cast me in one of his films. In fact, Huma, it was really amazing because jab music launch hua tha, मैं हैदराबाद में थी, मैं फंसी हुई थी एंड हुमा वेंट वेरी स्वीटली, सो शी इज़ रियली बीन एक्चुअली शी इज़ अ बिग सपोर्टर। चलो अभी पिक्चर दिखाओ, चलो चलो अभी पिक्चर दिखाओ। मैं भागू, मैं अभी एक्चुअली हैदराबाद से आई हूँ। अभी क्या, आज क्या हुआ? हाँ, लिसन प्लीज, मुझे एक्चुअली मुझे सच्ची में पता नहीं, आज क्यों पूछ रहे हो मुझे सच्ची में, प्लीज आई जिस बात के बारे में मुझे पता नहीं है और मैंने देखा नहीं है, अगर किसी गर्ल के साथ कुछ गलत हुआ है और क्रिमिनल को सजा दी गई है देन इट्स जस्टिस, बट अबाउट वॉट यू आर आस्किंग आई ऑनेस्टली डोंट नो बिकॉज आई हैव बीन इन अ स्टूडियो द होल डे एंड आई डोंट नो व्हाट्स बीन हैपनिंग, आई हैव जस्ट गॉट अ फ्लाइट एंड कम हियर, सो प्लीज एक्सक्यूज मी, थैंक यू। पर आप जाओ से पहले सुधीर जी के साथ एक और फिल्म कर रहे हो आप, यस, उसके बारे में बता के जाना बनता है एक्चुअली। हाँ, आई रियली फील ऑनर्ड एक्चुअली कि सुधीर सर हैज पिक्ड मी टू प्ले somebody who's so close to him and who's so close to the entire industry. Sab Renu Saluja ke bare mein itne pyar se baat karte hain aur unke dil mein itna respect aur love hai unke liye, and I think she's had an amazing life, an amazing career, and
till today people like talk about her with so much warmth. And this is a story which is very close to Sudhir sir's heart, so I feel very honored to have been picked by him to play this amazing person. I hope that I can do justice to it. Abhi dekhiye kab banti hai, let's see. सुधीर सर ने कहा है जी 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 अच्छी बात है. आई एम वेरी हैप्पी. आई टेक दैट लाइक इट्स अ वेरी बिग टास्क एंड आई हैव टू वर्क वेरी हार्ड. बट वो सुधीर सर हमेशा मुश्किल ही देते हैं. मुझे मज़ा आता है एक्चुअली जब तक कोई मुझे ऐसे ना लगे कि अभी मैं ऐसे उलट के गिर जाऊंगी, और जब तक कोई मुझे चैलेंज ना करे मुझे लगता है मैं काम नहीं कर रही. सो आई एम वेरी हैप्पी टू वर्क रियली हार्ड एंड सॉर रियली पुश माय सेल्फ. मैं जस्ट है ना, हाँ थैंक यू. रेस्ट, वेयर इज रेस्ट? आई एम वेरी हैप्पी नॉट टू टेक रेस्ट, बट अभी मैं अंदर जा रही हूँ. हाँ हमेशा हमेशा सब वापस पूछ लो जल्दी जल्दी. ट्रेलर बहुत, मूवी देखी नहीं है मैंने. मूवी का आज प्रीमियर है और आई एम वेरी एक्साइटेड. आई वॉच्ड मेनी ऑफ सुधीर्स फिल्म्स. आई ऑल्सो वॉच्ड दिस पर्टिकुलर स्टोरी थ्राइस बिफोर, three times before, and this is going to be the fourth time. Das Dev is a, I'm really interested to see how Sudhir has set the story of Dev Das. So very excited. Thank you. बोलिए फिल्म से जुड़े जितने सवाल हैं पूछ लीजिए. अनिता जी क्या कहना चाहेंगे दास देव के बारे में? फाइनली फिल्म रिलीज होने वाली है. वैसे तो बहुत सारे फिल्मों पे आपने काम किया है और रिलीज भी हुई है, लेकिन ये फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड है और कितनी नर्वसनेस है फिल्म को? मैं भी पहली बार देखने जा रही हूँ, पर मुझे पता है कि ये ऐसी फिल्म है दैट आई विल ऑलवेज बी प्राउड ऑफ. तो ऐसा क्या कॉम्प्लीमेंट मिला है जितने भी लोगों ने देखी? बहुत अच्छी लगी उनको फिल्म, जिन्होंने भी देखी सबको अच्छी लगी फिल्म. सब ने हमें पर्सनली अप्रिशिएट किया एंड आई होप दैट इट ट्रांसलेट्स एट द बॉक्स ऑफिस एंड विद क्रिटिक्स ऑल्सो. आई थिंक थ्रिलर करके देखना चाहूँगी. वैसे ये कुछ रोमांस तो है ही, पॉलिटिकल थ्रिलर भी है. ओके थैंक यू. टेंशन हो पहली बार साथ में आप लोगों का फोटो मिल रहा है? बहुत है यार. ओके थैंक यू सो ऑल द बेस्ट फॉर द रतन. So I've been looking forward to watching this film for ages. So Dev Das is always a great story, and I think Sudhir Mishra will do a really interesting interpretation. And he's got a lot of really interesting actors. So. Good evening to you. Good evening. And we were all waiting for you, like come down and we start the show. And now I have to run in because I have to watch the show. Thank you for waiting for me though. And like you have seen the previous Dev Das, like this. Yes. Yes, yes. I liked the very first one with Dilip Kumar and Vijayanti Amala. I thought that was beautiful. Sanjay Leela Bhansali's was obviously very opulent. Anurag Kashyap's was like an acid trip. And now let's see what Sudhir Mishra's take on it is. Given a chance, kya banna pasand karenge, Paro ya Chandramukhi? Chandramukhi. Sab Chandramukhi banna chahte hain. Yeah. And who is your Dev Das? Who's my Dev Das? That would be telling, right? No choices for you. No choices for me. Who's my? You tell me. Who's my Dev Das? Right. Well, in this one, it's Rahul Bhatt. So let's see what a good job he's done, right? Thank you so much. Thank you so much, guys. Thank you.
आप ये रहते हैं लेकिन भी विदू साहब वो गाड़ी मंगा तो फिर हम बाथरूम यूज करते हैं नमस्कार सर यस यस नमस्कार नमस्कार अरे कैसे हैं आप सर आपके प्रभाव से कल के प्रभाव से अभी तक उभर ही नहीं पाए थे आज इनका आयोजन हो गया सर कल क्या प्रभाव था मेरा परसों था आपका एक दिन का मिस्टेक हो गया कल ही था कल ही तो ओपन हुआ तुम्हारा वो ट्रेलर कल हुआ अच्छा टीजर हाँ कल हुआ आप आए थे क्या आप लोग सब आए थे सर सुधीर जी के साथ काफी आपका सानिध्य रहा है आज उनका फिल्म का ये है कुछ आप कुछ कहना चाहेंगे देखिए सुधीर जी तो दिल्ली से बम्बई आए थे हमारे कहने पर काफी वक्त हो गया उतना कितना हुआ बताएंगे नहीं लेकिन काफी वक्त हो गया तो मैं इनकी पहली फिल्म थी सजाए मौत उसमें प्रोडक्शन असिस्टेंट था और मुझे सबसे ज्यादा सैलरी मिलती थी 1000 रुपए की नसीरुद्दीन शाह से ज्यादा 1000 रुपए महीने हा? तो उस फिल्म से शुरुआत है मेरी और मैंने कई बार इस दौरान माना है इस बात को तो मैं बहुत खुश हूँ कि सुधीर की फिल्म रिलीज हो रही है बहुत भागते भागते आया हूँ इनको आज विश करने के लिए यहाँ पे एंड आई रियली विश हिम वेल एज ही नोज ऑलवेज एब्सोल्यूटली ये जो काफ़ी समय से इस विषय पर जो फिल्में बनी हैं उनको एक अपना अलग इन्होंने अपने दृष्टिकोण दिया है आप उसके बारे में कुछ कहना चाहिए देखिए दृष्टिकोण जो होता है वो हमेशा डायरेक्टर का होता है जो इनका विजन है इनकी हर फिल्म में आपको इनका ही विजन नज़र आएगा जैसे जो फिल्म हम बनाते हैं उसमें हमारा विजन है लेकिन इनका विजन जो है जब से मैं सजाए मौत से इनके साथ हूँ खामोश में ये मेरे साथ थे परिंदा में बहुत सालों से मेरे साथ हैं तो मैं इनकी ग्रोथ देखता हूं इनका सिनेमा देखता हूं तो खुश होता हूं कि एक दिन इनको दिल्ली में मिलके मैंने कहा था आ जाइए आप बम्बई देखिए मैं तो यही भूल गया था कि कल था मेरा आपने देखा ना मैं कल टीजर रिलीज करके अगली फिल्म पे काम कर रहा था मैं ज़्यादा ना लोगों की सराहना को सीरियसली लेता हूँ ना उनके क्रिटिसिज्म को सीरियसली लेता हूँ मेरी वाइफ ही क्रिटिक है तो मैं क्या मैं ये सीरियसली नहीं लेता अपना काम अच्छे से करिए आप सराहना हो तो बहुत अच्छा है ना भी हो तो भी ठीक है अगर आपने अच्छा काम किया बात तो सबसे होगी ही भाई पर आज हम सुधीर जी की बात करेंगे कि इनकी फिल्म जो है उसको बहुत मैं चाहता हूँ कि आप सब लोग देखें मैं भी देखने के लिए आया हूँ और बहुत बहुत शुभकामनाएं सुधीर मिश्रा की फिर ये बोलेंगे मुझे फंसा दिए यहाँ लाके ये जनरली इंटरव्यू देते नहीं अपने तो अगर आप किन खानों की बायोपिक बनाना इस बायोपिक के बाद मैं कोई बायोपिक नहीं बनाने लगा भाई चाहे खान हो चाहे को अब बहुत हो गया एक बहुत है ये बनाते बनाते जान निकल गई बस हो गया अब देख लीजिए एक बायोपिक हमने बना ली बस अब मुन्ना भाई बनाएंगे वो देखिएगा धन्यवाद थैंक यू